आज मेरे पास एक फ़ोन आया है लावा का, जिसका कस्टमर बोल रहा है कि इसका कनेक्टर ख़राब है, चार्जिंग नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हमको चार्जिंग इसका चेक करना पड़ेगा। तो वैसे यहाँ पे मैं आप लोग सामने इसका चार्जिंग शो कर रहा हूँ, तो यहाँ पे कोई भी कुछ भी नहीं बता रहा है। चार्जिंग शायद इसका ख़राब है। मैं इसको खोल के देखता हूँ इसका मॉडल क्या है। तो गाइस यहाँ इसमें तो बैटरी भी नहीं है, इसलिए तो नहीं बता रहा। तो गाइस ये लावा A1 है और A1 है इसका मॉडल नंबर। तो गाइस इसको मैं फटाफट कर लेता हूँ ओपन। ओपन करने के बाद गाइस इसका कनेक्टर चेक कर ले। तो गाइस इसका कनेक्टर टूट गया है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टर इसका टूटा हुआ है ऑलरेडी से। और ये कुछ इसका पिन चेक भी टूट उखड़ गया है। तो गाइस सबसे पहले इसको हम करेंगे साफ, और साफ करने के बाद गाइस इसमें लगाएंगे एक दूसरा नया कनेक्टर। गाइस यहाँ पे हमको ज़्यादा कुछ दिक्कत है नहीं, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक मेरा पॉजिटिव ट्रैक बचा हुआ है और एक निगेटिव ट्रैक बचा हुआ है। तो सिंपली हमको बीच वाले से कोई मतलब नहीं है, वो सॉफ्टवेयर के काम में आते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको करूँगा सोल्डिंग, थोड़ा सा हल्का पेस्ट देके सोल्डिंग कर दूंगा। ये वैसे यहाँ पे सोल्डिंग मेरी हिट हो चुकी है, और अब मैं इसको थोड़ा हल्का सा सोल्ड कर लूँगा, क्योंकि गाइस अब हम करेंगे SMD का यूज। और SMD का यूज करने के लिए गाइस इसको सिंपली हमको यहाँ पे रख लेना है, क्योंकि अभी हमको चिमटी से पकड़ के इसको ऊपर की तरफ उठाना है, उठा के यहाँ पे ले आना है। गाइस मैं SMD इसमें ले लिया हूँ, तो मैं इसको नीचे से सोल्ड करने जा रहा हूँ। नीचे सोल्डिंग भी गाइस जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि कनेक्टर मेरा सेफ रहता है और कनेक्टर पर कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आती है। और गाइस निकालते समय भी आप लोग अगर नीचे से कनेक्टर का यूज करते हैं तो गाइस आपका ट्रैक कभी नहीं उखड़ेगा। गाइस ये कनेक्टर इसमें पूरी तरह से बैठ चुका है, और मैं SMD को करता हूँ अलग। हाँ भैया, हाँ। तो गाइस यहाँ पे मेरा कनेक्टर ओके हो चुका है। मैं आप लोगों को यहाँ पे बैटरी तो है नहीं, लेकिन मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने चार्जिंग पिन किया, और ये रहा मेरा मल्टीमीटर। और आप लोग देख सकते हैं निगेटिव को मैंने निगेटिव पे रखा और पॉजिटिव को यहाँ कनेक्टर के ऊपर। ये देखिए 442 447 पॉइंट दे रहा है। इसका मतलब गाइस मेरा फ़ोन ओके हो गया है, मेरा कनेक्टर ओके है। इसमें ये चार्ज आप लगाएंगे, यहाँ बैटरी डालेंगे गाइस, आपको यहाँ पे शो कर देगा। तो मिलते हैं गाइस किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। थैंक यू।